आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने सिस्टम को किस तरह रिपेयर कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल सिस्टम जो है आपका, जो फ़ोन एंड्रॉयड फ़ोन का जो सिस्टम होता है उसको आप रिपेयर कैसे कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आपका फ़ोन जो है वो सही नहीं चल रहा है, कोई प्रॉब्लम कर रहा है, किसी ऐप्स में कोई मसला है, कहीं वायरस है या कोई ऐसा मसला है, तो उसको रिपेयर आप कैसे कर सकते हैं। और ये बिल्कुल सेकंडों में आप रिपेयर कर सकते हैं, मिनटों में भी नहीं बल्कि सेकंडों में आप रिपेयर कर सकते हैं, बहुत ही जल्दी। और उसके बाद जो है आपका जो फ़ोन है वो इंतहाई बेहतरीन तरीके से चलना शुरू हो जाएगा, उसकी रनिंग फास्ट हो जाएगी। और बेहतरीन किस्म की जो ऐप्स है इसको आप डाउनलोड करके रखेंगे और इसमें से जो है आप कैसे करके जो है इसको अपने सिस्टम को रिपेयर करेंगे मैं आपको बताऊंगा। इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। और इसके पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो काइंडली सब्सक्राइब कर लीजिए। आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो मुझे खुशी होगी, मेरा हौसला बढ़ेगा, तो मैं आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो इसी तरह से लेके आता रहूँगा। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं कि वो कौन सी ऐप्स है और किस तरह से आप डाउनलोड करेंगे। जस्ट आपने प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पे ऊपर आपको ऐप्स नज़र आ रही है, देख लें, आपको ऐप्स नज़र आ रही है सिस्टम रिपेयर। ये पहली वाली ऐप्स है, इसी को मैंने इंस्टॉल करके रखा हुआ है। आपने इसी को उठाना है। इसी को आप उठाएंगे। इसको उठाने के बाद जो है यहाँ पे फ्रेंड्स आपने कुछ भी इतनी ज़्यादा कोई मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। जस्ट आपने एक जो है आपने क्लिक करना है, जस्ट एक क्लिक। ये आपको नज़र आ रहा है ये सामने, ये स्टार्ट रिपेयर नाउ। आपने सिर्फ यहाँ पे क्लिक करना है। जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये सारा कुछ सिस्टम जो है ये अपने आप जो है सारा ये ठीक कर देगा। ये देख लें, रनिंग इसकी शुरू हो गई है। तो ये सारा सिस्टम जो है रिपेयरिंग खुद करेगा। ये बोर्ड रिपेयरिंग भी खुद करेगा, उसके अलावा फाइल सिस्टम भी खुद करेगा, सारा कुछ ये खुद करेगा। आपको कोई ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और कहीं भी आपको टच करने की ज़रूरत नहीं है। ये आप देख लें कि आपके सामने ये शुरू हो गया है। तो यह पूरा रिपेयरिंग अपने तरीके से करेगा और जल्द अज जल्द करेगा और आपके सिस्टम को बिल्कुल बहाल कर देगा और आपका फ़ोन जो है वो फास्ट और तेज़ी से काम करेगा। ये देख लें, अभी ये दूसरे पे आ गया है, सिस्टम रिपेयरिंग पे आ गया ये। तो इसी तरह से करके ये तीसरे पे, चौथे पे, इसी तरह से करके जाएगा। तो बहुत ही बेहतरीन तरीके से जो है ये सिस्टम को क्लियर कर लेता है और सिस्टम जो है बेहतरीन तरीके से आपका चलना शुरू हो जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल कोई भी प्रॉब्लम अगर बीच में होती है तो ये प्रॉब्लम्स को ख़त्म कर लेता है और प्रॉब्लम्स को ख़त्म करने के बाद आपके फ़ोन की जो ताकत है वो बढ़ा देता है और आपका फ़ोन जो है सही तरीके से काम करना शुरू हो जाता है। ये देख लें, बोर्ड रिपेयरिंग पे आ गया ये। और इसी तरह से ये काम करेगा और बिल्कुल यानी फास्ट काम करेगा, कोई इतना देर भी नहीं लगाएगा आपको। तो जल्दी से जो है ना आपकी रिपेयरिंग ये पूरी कर देगा। तो फ्रेंड्स, काइंडली मेरी रिक्वेस्ट थी आपसे कि मेरे चैनल को जो है आप लाजमी सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब आप करेंगे तो मेरा हौसला बढ़ेगा, तो मैं आपके लिए इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियो लेके आता रहूँगा। और मज़ीद भी मेरे पास जो भी मेरे पास है वो भी इंशाल्लाह मैं आपको बताऊँगा। काफ़ी चीज़ें मैं और भी आपको बताने वाला हूँ, जो चीज़ें कि नई नई आपको सीखने को मिलेंगी और उन चीज़ों से आपको फ़ायदा होगा, आपके लिए वो हेल्पफुल साबित होंगी। तो काइंडली मेरी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। बी हैप्पी ऑलवेज, टेक केयर। ये देखने आपका सिस्टम पूरा क्लियर हो गया। ये देखने, ये रिपेयरिंग कंप्लीट हो गई, आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो गए सारे। बस जस्ट आपने ये काम करना है और इसकी जगह पे जो है ये आप स्टार्ट का बटन आप दबाएंगे तो बस बाकी सारा ये खुद ब खुद करेगा। मैंने आपको बता दिया है। थैंक्स फॉर द वॉचिंग।